आप देख सकते हो LG का एक पोर्टेबल टीवी है जिसमें प्रॉब्लम है लो साउंड का। तो अभी हम पिक्चर देखते साउंड चालू करता है। इसको हम चालू किया, अभी देखिए फुल साउंड है लेकिन साउंड एकदम लो है। तो हम लोग आज इसको सॉल्व करेंगे। देखते हैं। सप्लाई वोल्टेज तो एकदम ठीक है। ग्राउंड छोड़ के बाकी सब पिन पे 13 वोल्ट आ रहा है। तो अभी इसमें एक सिंपल सा ट्रिक बताता हूँ। कभी कल आप लोग कहीं काम पे जाता है तो वहाँ पार्ट्स अवेलेबल नहीं होता है। तो एक सिंपल सा ट्रिक है जो आप यूज़ करके साउंड बढ़ा सकते हैं। आप लोग क्या कीजिएगा, इसमें देखिए 3 रजिस्टर लगा हुआ है। R627, इसमें 3 रजिस्टर लगा हुआ है। अब देखिए IC के पास उसमें R623, R624, R625 और 2 रजिस्टर है R622, R621। तो R622-21 जो पॉइंट है वहाँ पे हम देखा देता है आपको। इस वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट, ये दोनों के बीच में एक 1K का रजिस्टर लगा दीजिए तो साउंड आपका बढ़ जाएगा। हम अभी आप लोगों को चालू करके दिखाता है। तो आप लोग देख सकते हैं एक रजिस्टर हमने लगाया, हमारे पास 2K का रजिस्टर मिला एक, तो उसको हम लगा दिया। अभी हम प्ले करते हैं। साउंड देखिए कम है। अब इसको हम जब टच करेंगे तो साउंड बढ़ गया। हम इसको वहाँ पे लगा के छोड़ देंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व होगा।